नमस्कार स्टूडेंट्स, टुडे वी हैव टेकन अप द थर्ड चैप्टर ऑफ हॉर्नबिल डिस्कवरिंग टट द सागा कंटिन्यूज। डिस्कवरिंग मीन्स सर्चिंग। टट हेयर इज अ प्रॉपर नेम ऑफ ए फारो और इन अदर वर्ड्स द किंग। द सागा कंटिन्यूज। द सागा, सागा मीन्स स्टोरी। Often it is a long story, including many sub-stories, many happenings or incidents in it. So, Searching Tut, the story continues, written by A.R. Williams. This chapter deals with the mysteries and various theories regarding the life and death of the youngest ruler of ancient Egypt. His name is Tutankhamun. In short, he is called as Tut, King Tut. His tomb was discovered in 1922 by the famous archaeologist Howard Carter, and since then his mummy has been subjected, his dead body has been subjected to a X-ray and later a CT scan. These investigations have answered a lot of questions and offered new clues on his life and death. So we'll start it and let us discuss its characters. One is King Tut, the last heir of a powerful family that had ruled Egypt and its empire for centuries. And second is Howard Carter, the British archaeologist who discovered King Tut's tomb in 1922. Jai Hawass, the Secretary General of Egypt's Supreme Council of Antiquities. Amenhotep III, King Tut's father or grandfather. He was a powerful ruler who ruled for almost four decades. Amenhotep IV, he promoted the worship of Aten and changed his name to Akhenaten. He outraged the country by attacking god Amun, a major god, smashing his images and closing his temples. So let us start this. Notice these expressions in the text. Infer their meaning from the context. Very first, forensic reconstruction. Forensic reconstruction, it means the process of reconstructing, the process of reconstructing the body and face based on the information provided by a CT scan. The process of reconstructing body and face of a person based on the information by the CT scan. Second, scurried across. It means to rain across. Casket gray, this term is used to the color of the box in which ornaments are kept. Resurrection. Resurrection here means rebirth. Funerary treasure. Funerary treasure here means the valuables which are buried along the dead body in the last ritual. Circumvented.
Circumvented means avoided a rule or something. It also means dosed something. Computed tomography is nothing but CT. Here, in computed tomography, we use a technique. It is a technique for displaying on computer a cross section through a human body using X-ray or ultrasound. Airy detail means strange and frightening little bits of facts. It's frightening detail, strange detail. कुछ इस तरह की सूचना है, कुछ इस तरह की इंफॉर्मेशन दैट कोज फियर इन आवर माइंड. सो नाउ वील स्टार्ट दिस चैप्टर. ही वॉज जस्ट अ टीनेजर व्हेन ही डाइड. टीनेजर एज यू नो किशोर, बिटवीन द एज ऑफ 12 to 19. वो एक टीनेजर ही था जब वो मरा. द लास्ट एयर ऑफ ए पावरफुल फैमिली. एयर मीन्स एयर, लास्ट एयर. एयर मीन्स एयर सक्सेसर. वो अंतिम सक्सेसर था, उत्तराधिकारी था ऑफ ए पावरफुल फैमिली, शक्तिशाली परिवार का, दैट हैड रूल्ड इजिप्ट, जिसने इजिप्ट पे शासन किया था एंड इट्स एम्पायर फॉर सेंचुरीज. इजिप्ट और इसके साम्राज्य पर सदियों तक, हंड्रेड्स ऑफ ईयर्स, कई सदियों तक राज्य किया था, शासन किया था. ही वॉज लेड टू रेस्ट लेडन विद गोल्ड एंड इवेंचुअली फॉरगॉटन. ही वॉज लेड टू रेस्ट लेडन. ही वॉज लेड टू रेस्ट. ही वॉज पुट टू रेस्ट. उसे लिटा दिया गया था आराम करने के लिए. लेडन विद गोल्ड एंड लेडन विद मीन्स कवर्ड विद गोल्ड. सोने से लाद कर, सोने से लाद कर एंड इवेंचुअली फॉरगॉटन, और फिर फाइनली पीपल फॉरगॉट अबाउट हिम, उसके बारे में भूल गए. सिंस द डिस्कवरी ऑफ हिज टॉम इन 1922, द मॉडर्न वर्ल्ड, जब से उसकी डिस्कवरी हुई थी उसके टॉम की. टॉम मीन्स एयर. ये एक स्ट्रक्चर होता है दैट इज इरेक्टेड अबाउट द ग्राउंड और अंडरग्राउंड, वेयर ए डेड बॉडी इज बुरीड. उसके ऊपर ये स्ट्रक्चर रिएक्ट किया जाता है, दैट इज कॉल्ड मकबरा. तो जब से उसके मकबरे की खोज हुई थी 1922 में, द मॉडर्न वर्ल्ड हैज स्पेकुलेटेड. तो मॉडर्न वर्ल्ड ने, आधुनिक संसार ने, स्पेकुलेटेड, ये अपेक्षा की थी, कुछ अनुमान लगाए थे, गेस्ट अबाउट व्हाट हैपेंड टू हिम, कि उसके साथ क्या हुआ था. विद मर्डर बीइंग द मोस्ट एक्सट्रीम पॉसिबिलिटी, जिसमें मर्डर था वो एक एक्सट्रीम पॉसिबिलिटी, ज़्यादा संभावना नजर आ रही थी, दैट किंग टट वॉज मर्डर्ड. नाउ लिविंग हिज टॉम फॉर द फर्स्ट टाइम इन ऑलमोस्ट 80 ईयर्स, और अब वो अपने मकबरे को 80 साल में पहली बार छोड़ के बाहर आ रहा था. टट हैज अंडरगोन ए सीटी स्कैन. टट का एक सीटी स्कैन किया गया है, दैट ऑफर्स न्यू क्लूज अबाउट हिज लाइफ एंड डेथ, जो हमें देता है न्यू क्लूज, कुछ नए संकेत देता है, इंडिकेशन देता है अबाउट हिज लाइफ, उसकी जीवन के बारे में एंड डेथ, उसकी मृत्यु के बारे में, एंड प्रोवाइड्स प्रिसाइज डेटा फॉर एन एक्यूरेट फोरेंसिक रिकंस्ट्रक्शन ऑफ द बॉयज फारो, एंड ऑल्सो प्रोवाइड्स प्रिसाइज डेटा. हमें एक्यूरेट आंकड़े देता है फॉर एन एक्यूरेट फोरेंसिक रिकंस्ट्रक्शन, एक ठीक ठीक फोरेंसिक रिकंस्ट्रक्शन ऑफ द बॉयज फारो.
फोरेंसिक रिकंस्ट्रक्शन होता है एक साइंटिफिक इन्वेस्टिगेशन भी, जिसमें क्या किया जाता है, एक इमेज जो है वो रिकंस्ट्रक्ट की जाती है, जो इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की जाती है सीटी के द्वारा, कैम्पिटेड टोमोग्राफी के द्वारा, उससे उस पर्सन की इमेज, एक वर्चुअल इमेज बनाई जाती है, उसका फेस एंड बॉडी से रिलेटेड जो इंफॉर्मेशन सीटी के द्वारा प्रोवाइड की जाती है, उससे उसका फेस और बॉडी बनाई जाती है। तो व्हाट हैपेंड, जो सीटी की गई थी ये हमें नए क्लूज देती है उसकी लाइफ एंड डेथ के बारे में, एंड प्रोवाइड स्पेसिफाई डेटा, वो सटीक आंकड़े देती है फॉर एन एक्यूरेट फोरेंसिक रिकंस्ट्रक्शन, ताकि हम ठीक ठीक से ये पता लगा सकें कि वह बॉयस फारो, बॉयस मीन्स हेयर लड़का, वह लड़का जो राजा था अपने मीन्स किशोरावस्था में, टीनेज में ही वो किंग बन गया था, वो कैसा दिखाई देता था, वो कैसा दिखाई देता था एट द टाइम ऑफ हिज डेथ। एट द टाइम ऑफ हिज डेथ, अब हम नेक्स्ट पेज पे आ चुके हैं। एन एंग्री विंड स्टिर्ड अप गोस्टली डस्ट डेविल्स एज किंग टट वाज टेकन फ्रॉम हिज रेस्टिंग प्लेस इन द एंशिएंट इजिप्शियन सेमेट्री नोन एज द वैली ऑफ द किंग्स। एन एंग्री विंड, और एक तेज जो हवा थी, यू कैन से आंधी, स्टिर्ड अप, इट मूव्ड अप गोस्टली डस्ट डेविल्स, इसने जो गोस्टली डस्ट डेविल्स एल्स, इसने धूल उड़ा दी, इसने धूल उड़ा दी, गोस्टली डस्ट डेविल्स, भूतों जैसी डस्ट डेविल्स, उसने धूल उड़ा दी, जिससे जो यहाँ की स्प्रिट थी, जो एटमोसफेयर की स्प्रिट थी, वो एक इवल स्प्रिट बन गई थी वहाँ पे, मीन्स बुराई का एटमोसफियर बन गया था उस धूल में और उस तेज हवा में, जब व्हेन किंग टट वाज टेकन फ्रॉम हिज रेस्टिंग प्लेस, जब किंग टट को यहाँ पे वो आराम कर रहा था उस प्लेस से लाया गया, इन द एंशियंट इजिप्शियन सिमेट्री, कहाँ से, उस पुरानी प्राचीन मिस्र की सिमेट्रिक कब्रिस्तान से, नोन एज द वैली ऑफ द किंग्स, जिसको वैली ऑफ द किंग्स के नाम से भी जाना जाता है, डार्क पैलिड क्लाउड्स हैड स्कडेड अक्रॉस द डेजर्ट स्काई ऑल डे एंड नाउ वर वेलिंग द स्टार्स इन कास्केड ग्रे, डार्क पैलिड क्लाउड्स, डार्क मीन्स गहरे, मीन्स काले, गहरे पैलिड स्वोलन क्लाउड्स, बड़े बड़े फूले हुए जो बादल थे, हैड स्कडेड अक्रॉस द डेजर्ट स्काई, उस मरुस्थल के, उस डेजर्ट के आसमान में इधर उधर दौड़ रहे थे पूरे दिन भर, एंड नाउ वर वेलिंग, और अब उन्होंने जो तारे थे स्काई में उनको कवर कर लिया था, उनको ढक लिया था इन कास्केड ग्रे, दूसर कलर में। इट वॉज 6 PM ऑन 5 जनवरी 2005, यह 5 जनवरी 2005 की शाम का समय था, 6 बजे का। द वर्ल्ड्स मोस्ट फेमस, द वर्ल्ड्स मोस्ट फेमस मम्मी ग्लाइडेड हेड फर्स्ट इन टू ए सिटी स्कैनर ब्रोट हेयर टू प्रोब द लिंगरिंग मेडिकल मिस्ट्रीज ऑफ दिस लिटिल अंडरस्टूड यंग रूलर हु डाइड मोर देन 3,300 ईयर्स अगो। संसार की सबसे जो प्रसिद्ध ममी मीन्स सब डेड बॉडी, क्लाइडेड हेड, उसका सिर डाला गया, पुट हेड फर्स्ट इनटू ए सिटी स्कैनर, एक सिटी स्कैनर में डाला गया, ब्रोट हेयर, जिसको लाया गया था टू प्रोब टू इन्वेस्टिगेट द लिंगरिंग मेडिकल मिस्ट्रीज ऑफ दिस लिटिल अंडरस्टूड यंग रूलर, जो अनसुलझे अनसोल्ड मेडिकल सीक्रेट्स थे इस छोटे समझे जाने वाले शासक के,
यंग रूलर के, युवा शासक के, हु डाइड मोर देन 3,300 ईयर्स अगो, जिसको मरे हुए, जिसकी मृत्यु 3,300 ईयर्स पहले हुई थी, उसके लिए लाई गई थी ये मशीन, ताकि उसके कुछ सीक्रेट्स थे, मेडिकल सीक्रेट्स, उनको पता लगाया जा सके, उनको इन्वेस्टिगेट किया जा सके। ऑल आफ्टरनून द यूजुअल लाइन ऑफ टूरिस्ट फ्रॉम अराउंड द वर्ल्ड हैड डिसेंडेड इन टू द क्रैम्प्ड रॉक कट टॉम्ब सम 26 फिट अंडरग्राउंड। ऑल आफ्टरनून, पूरी दोपहर में, द यूजुअल लाइन ऑफ टूरिस्ट, आमतौर पर जो टूरिस्ट की लाइन, फ्रॉम अराउंड द वर्ल्ड, पूरे संसार भर से, हैड डिसेंडेड, वो वहां पर आ गई थी, इन टू द क्रैम्प्ड रॉक कट, क्रैम्प मेयर, क्रैम्प्ड हेयर, उस श्रिंक प्लेस पर, रॉक कट टॉम, उस चट्टान से काटकर बनाई हुई गुंबज में, मकबरे में, टॉम हेयर मकबरे में, सम 26 फिट अंडरग्राउंड, जो कि 26 फिट डीप था, गहरा था, टू पे देयर रिस्पेक्ट्स, वे अपना सम्मान, मीन्स श्रद्धांजलि देने के लिए आए थे टू दैट यंग फारो किंग टट। दे गेज्ड एट द मुरल्स ऑन द वॉल्स ऑफ द बरियल चैम्बर एंड पीयर एट टट्स गिल्डेड फेस। दे गेज्ड एट द मुरल्स, जो पेंटिंग बनी हुई थी, मुरल्स मीन्स पेंटिंग ऑन द वॉल्स, जो पेंटिंग बनी हुई थी दीवारों पर, उन्हें उनकी तरफ देखते रहे, ऑफ द बरियल चैम्बर, यहाँ पे किंग टट को बरी किया गया था, एंड पियर्ड एट टट्स गिल्डेड फेस, और टट के गिल्डेड फेस, देखो यहाँ पे वी हैव टू वर्ड्स, गिल्डेड एंड ग्लाइडेड, इन दोनों के बीच में डिफरेंस है। ग्लाइडेड मीन्स उसका सिर डाला गया, पुट हिज हेड इन टू ए सीटी स्कैनर, एंड गिल्डेड मीन्स हेयर, हिज फेस वॉज कवर्ड विद ए थिन लेयर ऑफ गोल्ड। सो उसके जो भव्य चेहरा था, और जो सोने से कवर किया हुआ जो चेहरा था, उसकी तरफ देखने लगे, द मोस्ट स्ट्राइकिंग फीचर ऑफ हिज मम्मी, जो सबसे स्ट्राइकिंग फीचर थी, सबसे अट्रैक्टिव फीचर थी उस शव की, मम्मी शेप्ड आउटर कॉफिन लिड, मम्मी के आकार का जो उसका सबसे बाहरी जो कॉफिन, ताबूत का जो ढक्कन था, उसकी विशेषता थी। सम विजिटर्स रेड फ्रॉम गाइड बुक्स द मोस्ट स्ट्राइकिंग फीचर ऑफ हिज मम्मी शेप्ड आउटर कॉफिन लिड। सम विजिटर्स रेड फ्रॉम गाइड बुक्स, कुछ विजिटर्स जो वहाँ पे आए हुए थे, उन्होंने अपनी गाइड बुक से पढ़ा, इन ए विस्पर विदाउट मेकिंग देयर साउंड, विदाउट मेकिंग देयर साउंड लाउड और ऑडिबल टू अदर्स, अदर्स स्टूड साइलेंटली, दूसरे जो वहाँ पे आए हुए थे वो चुपचाप खड़े रहे, परहैप्स पॉन्डरिंग, शायद वो सोच रहे थे, पॉन्डरिंग मीन्स दे आर थिंकिंग, इट मीन्स थिंकिंग। टट्स अनटाइमली डेथ, वे सोच रहे थे, चिंतित चिंतित हो रहे थे, टट्स अनटाइमली डेथ इन हिज लेट टीन्स, टट की जो एस में मृत्यु हो गई थी उसके लेट टीन्स में, किशोरावस्था के अंतिम समय में, और वंडरिंग विद ए शिवर, या फिर ये सोच के हैरान हो रहे थे, विद ए शिवर मीन्स ट्रेम्बल, इस कपकपी के साथ, इफ द फारोज कर्स, कि क्या फारो का जो कर्स है, श्राप है, डेथ और मिसफॉर्चून, क्या श्राप है, डेथ और मिसफॉर्चून, या तो डेथ आ जाएगी या फिर मिसफॉर्चून, दुर्भाग्य आ जाएगा, अनफॉर्चुनेट रहेगा, फॉलिंग अपॉन दोज, उन लोगों पर आएगा, हु डिस्टर्ब हिम, जिसने उसको डिस्टर्ब किया, वॉज रियली ट्रू, क्या यह सच होने जा रहा था वास्तव में, क्या यह सच था वास्तव में। द मम्मी इज इन वेरी बैड कंडीशन बिकॉज ऑफ वट कार्टर डिड इन द 1920s, जो सौ था, इज इन वेरी बैड कंडीशन, ये काफी बुरी अवस्था में था, किस लिए, बिकॉज ऑफ वट कार्टर डिड इन द 1920s, बिकॉज कार्टर हैड
done something to it, and it his doing resulted in the great damage to this dead body. सेड जाई हवास ने ये शब्द कहे कि कार्टर की वजह से बॉडी जो काफ़ी ख़राब हो गई है. जाई हवास वॉज द सेक्रेटरी जनरल ऑफ इजिप्ट सुप्रीम काउंसिल ऑफ एंटीक्विटीज. वो सेक्रेटरी जनरल था. इजिप्ट की एक ऑर्गेनाइजेशन है, इट्स नेम इज सुप्रीम काउंसिल ऑफ एंटीक्विटीज. एज ही लीन्ड ओवर द बॉडी फॉर ए लॉन्ग फर्स्ट लुक. एज ही लीन्ड, जब वो ही बेंट ओवर द बॉडी, जो वो झुका उस बॉडी के ऊपर, फॉर ए लॉन्ग फर्स्ट लुक, एक बार अच्छी तरह से निहारने के लिए. कार्टर हवार्ड, कार्टर हवार्ड कार्टर, कार्टर कौन था? इट्स कंप्लीट नेम वाज, हिज कंप्लीट नेम वाज हवार्ड कार्टर. दैट इज वाज द ब्रिटिश आर्कियोलॉजिस्ट. एक ब्रिटिश आर्कियोलॉजिस्ट था. आर्कियोलॉजिस्ट हेयर वाज इज वाट हु स्टडीज द ऑब्जेक्ट्स ऑब्टेंड आफ्टर डिगिंग. इट्स कॉल्ड इन हिंदी पुरातत्ववेत्ता. हु इन 1922 डिस्कवर टच स्टॉम आफ्टर ईयर्स ऑफ फ्यूटाइल सर्चिंग. जिसने टट्स के टॉम को खोज लिया था 1922 में, वर्षों की बेकार में मेहनत के द्वारा, सर्च के द्वारा, फ्यूटाइल सर्चिंग की वर्षों तक वो ऐसे ही तलाश करता और फिर आखिरकार उसने इसको खोज लिया. इट्स कंटेंट्स दो हैस्टिली रैंसेक्ड इन एंटीक्विटी. उसकी जो कंपोनेंट्स थे, जो अवयव थे, दो हैस्टिली रैंसेक्ड एंटीक्विटी, वो जल्दबाजी में इन्वेस्टिगेट करके, अच्छी जल्दबाजी में पूरी तरह से इन्वेस्टिगेट करके एंटीक्विटी संग्रहालय में रिकॉर्ड कर दिए गए थे, प्राचीन चीज़ों में रिकॉर्ड कर दिए थे. वर सरप्राइजिंगली कंप्लीट. और जो भी रिकॉर्ड था वो हैरानी की बात थी. व्हेन वी डग इट आउट दे वर कंप्लीट. इट वाज ए कंप्लीट रिकॉर्ड. तो वो रिकॉर्ड बिल्कुल कंप्लीट पाया हमने. इट वाज ए सरप्राइजिंग थिंग फॉर अस, क्योंकि इतना जल्दबाजी में करने के बावजूद भी दे रिकॉर्डेड इट कंप्लीटली. दे रिमेन द रिचेस्ट रॉयल कलेक्शन एवर फाउंड एंड हैव बिकम पार्ट ऑफ द फारोज लेजेंड. दे रिमेन द रिचेस्ट रॉयल कलेक्शन, और ये सबसे समृद्ध शाही कलेक्शन है, संग्रह है, एवर फाउंड, जो कभी मिला हो. एंड हैव बिकम पार्ट ऑफ फारोज लेजेंड, और फारो की कहानी का हिस्सा बन गए हैं वो. स्टनिंग आर्टिफैक्ट्स इन गोल्ड, मीन्स अट्रैक्टिव आर्टिफैक्ट्स इन गोल्ड, सोने से बने हुए ऑर्नामेंट्स हैं, बड़े अच्छे ऑर्नामेंट्स हैं, सोने से बने हुए, जिसमें अच्छी कलाकारी कर रखी है. देयर इटरनल ब्रिलियंस, और इनकी जो ब्रिलियंस है, इनकी जो श्रेष्ठता है, वो अनंत है. मीन टू गारंटी रिसेप्शन, इसका मतलब ये है टू गारंटी रिसेप्शन, कि वो गारंटी देने इस बात की द पर्सन विल गेट नेक्स्ट बर्थ, उसे अगला जन्म मिलेगा. देर विल बी लाइफ आफ्टर डेथ, रीबर्थ. कॉज्ड ए सेंसेशन एट द टाइम ऑफ द डिस्कवरी, और इस चीज ने सनसनी फैला दी थी, खलबली फैला दी थी इसकी खोज के समय. एंड स्टिल गेट द मोस्ट अटेंशन, और अब भी सबसे ज्यादा अटेंशन से मिलती है. बट दैट वॉज ऑल्सो बरीड विद एवरीडे थिंग्स, इट वॉन्ट इन द आफ्टर लाइफ. लेकिन टट, इसी के साथ जो हर दिन की जो चीज़ें होती हैं उनके साथ दफनाया गया था, जो उसको अपने नेक्स्ट लाइफ में, मृत्यु के बाद लाइफ में जरूरत पड़नी थी. बोर्ड गेम्स, ए ब्रॉन्ज रेजर, लिनन अंडरगारमेंट्स, केसेस ऑफ फूड एंड वाइन, बोर्ड गेम्स, चेस तरह गेम्स लाइक चेस, जो उसका बोर्ड होता है, उस तरह के बोर्ड उसके साथ रखे गए थे, बुरी किए गए थे. ब्रॉन्ज रेजर, रेजर उसके साथ बुरी किया गया था, दफनाया गया था. लिनन गारमेंट्स, जो ए फाइन क्वालिटी ऑफ क्लॉथ जो होता है, उसके अंडर गारमेंट्स, जो अंदर पहने जाने वाले
कपड़े होते हैं वो बुरी किए गए थे, दफनाए गए थे। केसेस ऑफ फूड एंड वाइन, भोजन और वाइन के, शराब के केसेस मीन्स बॉक्स दफनाए गए थे। आफ्टर मंथ्स ऑफ केयरफुली रिकॉर्डिंग द फारोज फ्यूनररी ट्रेजर्स, कार्टर बिगेन इन्वेस्टिगेटिंग हिज थ्री नेस्टेड कॉफिन्स। महीनों की सावधानी पूर्वक रिकॉर्डिंग करने के बाद, महीनों फारो के जो फ्यूनरी ट्रेजर्स था, जो वैल्यूबल्स थे विच वर बरीड अलोंग विद हिज डेड बॉडी, उनको महीनों तक सावधानी पूर्वक रिकॉर्ड करने के बाद कार्टर बिगेन इन्वेस्टिगेटिंग हिज थ्री नेस्टेड कॉफिन्स। कार्टर ने शुरू की छानबीन हिज थ्री नेस्टेड कॉफिन्स, उसके तीन नेस्टेड कॉफिन्स थे ताबूत जिसमें डेड बॉडी को रखा जाता है। कॉफिन फिटेड इन इनसाइड द अदर कॉफिन, देर वर थ्री कॉफिन्स फिटेड इनसाइड द अदर कॉफिन। ओपनिंग द फर्स्ट, और जब उसने फर्स्ट ताबूत को खोला, ही फाउंड ए श्राउड अडॉर्न विद गार्लैंड्स ऑफ विलो, तो उसे एक श्राउड दैट इज ए क्लॉथ यूज टू कवर द डेड बॉडी, डेड बॉडी कवर करने वाला कपड़ा मीन्स कफन, अडोन जो सजा हुआ था विद गार्लैंड्स ऑफ विलो, सरई होती है विलो, सरई की माला से सजा हुआ था, एंड ओलाइव लीव्स और जैतून के पत्तों से, वाइल्ड सेलरी, सेलरी जो एक काइंड ऑफ वेजिटेबल होती है, उससे, लोटस पेटल्स गुलाब की कमल की पंखुड़ियों से, एंड कॉर्न फ्लावर्स और एक प्रकार के जंगली फूल से, द फेरिड एविडेंस ऑफ ए बरियल इन मार्च और अप्रैल। द फेरिड एविडेंस जो कि एक फेरिड अनक्लियर सबूत था ऑफ ए बरियल इन मार्च और अप्रैल, ही वॉज बरिड इन मार्च और अप्रैल, कि कहीं ना कहीं उसे मार्च या अप्रैल में ही दफनाया गया होगा। वेन ही फाइनली रिच द ममी दो ही रेन इन टू ट्रेवल, जब वो आखिरकार उस शव तक, डेड बॉडी तक पहुंच गया, एक के बाद एक कॉफिन को ओपन करते हुए, ही रेन इन टू ट्रेवल, ही गॉट इन टू ट्रेवल, तो उसे एक परेशानी का सामना करना पड़ा। द रिचुअल रेजेंस हैड हार्डन, द रिचुअल रेजेंस जो रिचुअल्स जो कर्मकांड होते हैं उसमें जो रेजेंस जो स्टिकी सब्सटेंस यूज किया गया था, जो चिपचिपा पदार्थ यूज किया गया था, हैड हार्डन, ये सूख चुका था, सीमेंटिंग टट टू द बॉटम ऑफ ए सॉलिड गोल्ड कॉफिन, जिसने टट को, सीमेंटिंग टट टू द बॉटम ऑफ ए सॉलिड गोल्ड कॉफिन, जो उसका ठोस सोने का कॉफिन था, उसके बॉटम से टट चिपक गया था, सीमेंटेड हो गया था। नो अमाउंट ऑफ लेजिटिमेट फोर्स कुड मूव देम, और जो कोई मात्रा थी लेजिटिमेट फोर्स, एक उचित बल का इस्तेमाल करके उसको हिलाया नहीं जा सकता था वहां से। कार्टर रोट लेटर व्हाट वाज टू बी डन, बाद में कार्टर ने लिखा भी, व्हाट वाज टू बी डन, क्या किया जाना था। द सन कैन बीट डाउन लाइक ए हैमर दिस फार साउथ इन इजिप्ट, द सन जो सूरज था मीन्स सन साइन जो थी, कैन बीट डाउन लाइक ए हैमर वो दिस फार साउथ इन इजिप्ट, इजिप्ट के इस दक्षिणी हिस्से में, दक्षिणी सुदूर हिस्से में हथौड़ी की तरह पड़ती थी, असर होता था उसका। एंड कार्टर ट्राई टू यूज इट टू लूजन द रेजेंस, और कार्टर ने इस सनसाइन का प्रयोग उस रेजेंस को, उस रिचुअल रेजेंस को ढीला करने के लिए प्रयोग किया, आजमाया, फॉर सेवरल आवर्स, फॉर सेवरल आवर्स ही सेट द मम्मी आउटसाइड द ब्लेजिंग सनसाइन,
For several hours, he sat the mummy outside in blazing sunshine. कई घंटों के लिए उसने डेड बॉडी को, टट की डेड बॉडी को, बर्निंग सनशाइन में, जलती हुई धूप में रख दिया. दैट हीटेड इट टू 149 डिग्रीज. जिसने इसको 149 डिग्रीज फ़ारेनहाइट तक गर्म कर दिया. नथिंग बज्ड, नथिंग मूव्ड, कुछ नहीं हिला. ही रिपोर्टेड विद द साइंटिफिक डिटेचमेंट दैट द कंसोलिडेटेड मटेरियल हैड टू बी चीजल्ड अवे फ्रॉम बीनीथ द लिम्स एंड ट्रंक बिफोर इट वॉज पॉसिबल टू रेज द किंग्स रिमेन्स. उसने रिपोर्ट किया विद साइंटिफिक डिटेचमेंट. साइंटिफिक डिटेचमेंट इज एन अलूफनेस ऑफ ए साइंटिस्ट, डिस इंटरेस्ट ऑफ ए साइंटिस्ट. ए साइंटिस्ट डजेंट बिकम इमोशनल वाइल डीलिंग विद थिंग्स ऑफ डीप बिलीफ, ऑफ बिलीफ रिलेटेड टू रिलीजन एंड अदर थिंग्स लाइक दैट. ही रिपोर्टेड विद साइंटिफिक डिटेचमेंट. उसने जो वैज्ञानिक डिटेचमेंट के साथ, ए लगाव के साथ रिपोर्ट किया, दैट द कंसोलिडेटेड मेटेरियल, द सॉलिड मेटेरियल हैड टू बी चीजल अवे. ये जो चिपका चिपक गया था, जो ठोस बन गया था मेटेरियल, जो कंसोलिडेट हो गया था, उसके लिए चीजल का इस्तेमाल करना था. फ्रॉम बीनीथ द लिम्स, चीजल्ड अवे फ्रॉम बीनीथ द लिम्स, उसके अंगों के नीचे से छेनी के द्वारा हटाना पड़ा. एंड ट्रंक, और उसकी जो धड़ था उसके नीचे से, बिफोर इट वॉज पॉसिबल टू रेज द किंग्स रिमेन्स, जिससे पहले कि यह संभव हो कि उस राजा के डेड बॉडी के जो अवशेष थे उनको उठाया जा सके वहां से. इन इज डिफेंस, कार्टर रियली हैड लिटल चॉइस. अपने डिफेंस में कार्टर के पास कोई खास चॉइस थी नहीं, कोई मौका था नहीं, विकल्प था नहीं. इफ ही हैडंट कट द मम्मी फ्री, मान लो कि उसने मम्मी को काट के अलग नहीं किया होता, शव को काट के अलग नहीं किया होता, ही मोस्ट सर्टेनली वुड हैव सरकमवेंटेड द गार्ड्स एंड रिप्ड इट अपार्ट टू रिमूव द गॉड. तो चोर मोस्ट सर्टेनली, ज्यादा निश्चितता इस बात की थी, वुड हैव सरकमवेंटेड द गार्ड्स, द डोज द गार्ड्स. तो वे जो गार्ड वहां पे उसकी रक्षा के लिए होते हैं, प्रोटेक्शन के लिए थे, उनको कहीं ना कहीं धोखा दे देते. एंड रिप इट अपार्ट टू रिमूव द गोल्ड, और इसको डैमेज कर देते, इसको डिस्ट्रॉय कर देते टू रिमूव द गोल्ड, उसकी बॉडी को डिस्ट्रॉय कर देते उससे सोना हटाने के लिए. इन टट्स टाइम द रॉयल्स वर फेबलसली वेल्थी एंड दे थॉट और होप्ड. टट के समय में रॉयल्स, जो राजा लोग थे, वर फेबलसली वेल्थी, वो बहुत ही धनी हुआ करते थे, एक्सट्रीम वेल्थी. एंड द थॉट, और उन्हें लगता था, वे सोचा करते थे, और होप्ड, उम्मीद, उन्हें आस उम्मीद थी, दे कुड टेक देयर रिचेज विद देम, कि वे अपने धन को अपने साथ लेकर जा सकते हैं. दिस इज अ बिलीफ, दिस इज अ बिलीफ ऑफ नेक्स्ट बर्थ एंड टेकिंग कैरिंग थिंग्स टू दैट नेक्स्ट बर्थ विद देमसेल्व्स फॉर हिज जर्नी टू द ग्रेट बियॉन्ड. और जो टट की जो यात्रा थी टू द ग्रेट बियॉन्ड, बहुत आगे की, किंग टट वॉज लेवस्ड विद ग्लिटरिंग गुड्स. किंग टट को लेवस, मीन्स लेवस हेयर, मीन्स बड़े ही ज्यादा खर्च करते हुए, धन को बेकार करते हुए, अपव्यय करते हुए, ग्लिटरिंग गुड्स, जो सोने की चमकती हुई चीजें थी, अट्रैक्टिव गुड सामान के साथ उसे दफनाया गया था. प्रीशियस कॉलर्स, क्या क्या थे उसमें, कीमती कॉलर्स, कीमती कॉलर्स थे, इनलैंड नेकलेसेस एंड ब्रेसलेट्स, नेकलेस थे, गले के हार थे, ब्रेसलेट्स, बाजूबंद थे, रिंग्स, अंगूठियां थी, एमुलेट्स, ताबीज थे, एक सेरेमोनियल एप्रन, और एक एप्रन था जो कि एज एन ओवर कोट की तरह पहना जाता है, सैंडल्स, सैंडल्स थे, वोन इन फिट, सीट्स फॉर हिज फिंगर्स, उसकी उंगलियों के लिए
अंगुस्ताने थे, हैंड टोज पैर की उंगलियों के लिए भी, एंड द नाउ आइकॉनिक इनर कॉफिन, और वेरी ब्यूटीफुल इनर कॉफिन, अंदर का कॉफिन था एंड मास्क, और मास्क भी था ऑल ऑफ प्योर गोल्ड, और ये सारी चीज़ें शुद्ध सोने की थी, 24 कैरेट सोने की थी। टू सेपरेट इट फ्रॉम हिज अडॉर्नमेंट्स, कार्टर्स मैन रिमूव्ड द ममीज हैड एंड सेवर्ड नियरली एवरी मेजर जॉइंट। टट को उसके इस अडोनमेंट से, इसके इस ऑर्नामेंट से अलग करने के लिए कार्टर के आदमियों ने उसके शव के सिर को एंड लगभग हर जो मेजर ज्वाइंट था उसको अलग कर दिया उसकी बॉडी से। वंस दे हैड फिनिश्ड, और एक बार जब उनका काम समाप्त हो गया था, दे रीअसेंबल्ड द रिमेन्स ऑन ए लेयर ऑफ सैंड इन ए वुडन बॉक्स विद पैडिंग दैट कंसील द डैमेज। द बेड वेयर टट नाउ रेस्ट, दे रीअसेंबल द रिमेन्स, उन्होंने उसके बॉडी या उस हिस्सों को फिर से रीअसेंबल कर दिया, फिर से जोड़ दिया ऑन ए लेयर ऑफ सैंड, मिट्टी की एक परत पर, रेत की एक परत पर, इन ए वुडन बॉक्स, जो कि एक लकड़ी के बॉक्स में एक मिट्टी की परत के ऊपर उसके शव को वापस जोड़ दिया विद पैडिंग यूजिंग कॉटन, कॉटन का इस्तेमाल करते हुए, दैट कंसील द डैमेज, जिससे जो नुकसान हुआ था वो दिखाई नहीं पड़े। द बेड वेयर टट नाउ रेस्ट, बिस्तर जहाँ पे टट अब भी रेस्ट कर रहा है वहीं पर। आर्कियोलॉजी हैज चेंज सब्सटेंशियली इन द इंटरवीनिंग डेकेड्स, फोकसिंग लेस ऑन ट्रेजर एंड मोर ऑन फैसिनेटिंग फैसिनेटिंग डिटेल्स ऑफ लाइफ एंड इंट्रिगुइंग मिस्ट्रीज ऑफ डेथ। आर्कियोलॉजी हैज चेंज सब्सटेंशियली, वो काफ़ी बदल गई है इन द इंटरवीनिंग डिकेड्स, इन द पास्ट फ्यू डिकेड्स, जो बीच के डिकेड्स हैं, दशक रहे हैं, उनमें काफ़ी बदल गई है। फोकसिंग लेस ऑन ट्रेजर, अब इसका ट्रेजर के ऊपर, खजाने के ऊपर ध्यान कम रह गया है, मोर ऑन द फैसिनेटिंग डिटेल्स ऑफ लाइफ, ज़्यादा ध्यान इसका जो फैसिनेटिंग अट्रैक्ट करने वाली जो जीवन की चीज़ें हैं, डिटेल्स हैं, सूचनाएं हैं, उनमें ज़्यादा हो गया है। इंट्रिगिंग मिस्ट्रीज ऑफ डेथ, और मृत्यु की जो कॉम्प्लेक्स सीक्रेट्स हैं उनके ऊपर ज़्यादा हो गया है। इट ऑल्सो यूजेस मोर सोफिस्टिकेटेड टूल्स, आजकल ये एडवांस टूल्स का इस्तेमाल करती है। सोफिस्टिकेटेड हेयर मीन्स एडवांस टूल्स इंक्लूडिंग मेडिकल टेक्नोलॉजी, तो इसमें मेडिकल तकनीक का भी प्रयोग किया जाता है। सीटी स्कैन इज ए मेडिकल टेक्निक, एक्सरे इज ए मेडिकल टेक्निक, अर्लियर हार्डली पीपल यूज एक्सरे, बट नाउ इवन दे मेक यूज ऑफ सीटी स्कैन। इन 1968 में, मोर देन 40 ईयर्स आफ्टर कार्टर्स डिस्कवरी, कार्टर को 1922 में जो डिस्कवर कर लिया था उसके 40 ईयर्स से कहीं ज़्यादा समय बाद, एन एनाटॉमी प्रोफेसर एक्सरेड द ममी एंड रिवील्ड ए स्टार्टलिंग फैक्ट। एक एनाटॉमी के प्रोफेसर, एनाटॉमी मीन्स जो स्केल्टन, जो शरीर का जो स्केल्टन होता है उसको स्टडी करने वाले जो प्रोफेसर होते हैं, कि हाउ द बॉडी इज स्ट्रक्चर्ड, उसने एक्सरे किया टट की बॉडी का, डेड बॉडी का, एंड रिवील्ड स्टार्टलिंग फैक्ट, और एक स्टार्टलिंग, हैरान कर देने वाला फैक्ट बताया, सच्चाई बताई, तथ्य बताया। बीनीथ द रेजिन, जो स्टिकी सब्सटेंस है उसके नीचे, दैट केक्स हिज चेस्ट, जो उसकी छाती पर चिपका हुआ है, हिज ब्रेस्ट बोन एंड फ्रंट रिब्स आर मिसिंग, उसकी ब्रेस्ट बोन मीन्स ए बोन ऑफ चेस्ट एंड फ्रंट रिब्स, और सामने की जो पसलियां हैं दैट प्रोटेक्ट द लंग्स, वो नहीं है इसकी डेड बॉडी में, नहीं है, मिसिंग है। टुडे डायग्नोस्टिक इमेजिंग कैन बी डन विद कंप्यूटेड टोमोग्राफी, आजकल डायग्नोस्टिक इमेजिंग, डायग्नोस्टिक मीन्स निदान के लिए, टू डायग्नोज ए डिजीज, जो नैदानिक चित्रण है वो कंप्यूटेड टोमोग्राफी की मदद से किया जाता है। कंप्यूटेड टोमोग्राफी वी हैड डिस्कस्ड इट अर्लियर,
और सिटी, जिसको सिटी भी बोलते हैं, बाय विच हंड्रेड ऑफ एक्सरेज इन क्रॉस सेक्शन आर पुट टुगेदर, जिसकी मदद से क्या होता है कि सैकड़ों की संख्या में जो एक्सरेज होती हैं उसको एक दूसरे को इंटरसेक्ट करते हुए शरीर में छोड़ा जाता है, उन रेज को छोड़ा जाता है, आर पुट टुगेदर लाइक स्लाइसेस ऑफ ब्रेड, और जो उनकी इमेजेस जो उनके द्वारा आती है उनको पुट टुगेदर लाइक स्लाइसेस ऑफ ब्रेड जोड़ दिया जाता है, जिस तरह से रोटी के टुकड़ों को जोड़ा जाता है, टू क्रिएट ए थ्री डायमेंशनल वर्चुअल बॉडी, जिसकी वजह से एक त्रिआयामी वर्चुअल बॉडी, एक त्रिआयामी चित्र सामने आता है शरीर का। वट मोर वुड ए सीटी स्कैन रिवील ऑफ टट दैट द एक्सरे, तो सीटी स्कैन का बारे में एक्सरे से ज़्यादा क्या बताएगा? एक्सरे ने तो बताया दैट हिज चेस्ट बोन एंड हिज रिब्स वर मिसिंग, अब ये सीटी स्कैन उसके बारे में और ज़्यादा क्या बताएगा? ये एक कौतूहल का विषय था। एंड कुड इट आंसर टू ऑफ द बिगेस्ट क्वेश्चन स्टिल लिंगरिंग अबाउट हिम, और क्या ये उत्तर दे सकता है जो दो बड़े पर्सन हैं स्टिल लिंगरिंग अबाउट हिम, स्टिल हैंगिंग अबाउट हिम, स्टिल लाइंग अनआंसर्ड अबाउट हिम, जो अब भी उसके बारे में अनसुलझे हैं? हाउ डिड ही डाई, वो पर्सन है, दोज क्वेश्चंस आर, फर्स्ट इज हाउ डिड ही डाई, वह कैसे मरा, द मैनर ही गोट इज डेथ, एंड हाउ ओल्ड वॉज ही एट द टाइम ऑफ इज डेथ, और वो मरा तब वो कितने साल का था, कितनी एज थी उसकी, एट वॉट एज ही डाइड। किंग टट्स डिमाइज वॉज ए बिग इवेंट, किंग टट की जो मृत्यु थी एक बड़ी घटना थी, इवन बाय रॉयल स्टैंडर्ड्स, यहाँ तक कि जो शाही मानकों के अनुसार भी, रॉयल स्टैंडर्ड्स के अनुसार भी यह एक बड़ी घटना थी, इट वॉज ए बिग इवेंट, गाला इवेंट, ही वॉज द लास्ट ऑफ हिज फैमिलीज लाइन, ही वॉज द लास्ट ऑफ हिज फैमिलीज लाइन, वह अपने परिवार की जो वंशावली चल रही थी वह उसका अंतिम सदस्य था, एंड हिज फ्यूनरल वॉज द डेथ रैटल ऑफ ए डायनेस्टी, और उसके फ्यूनरल, उसके फ्यूनरल जो अंतिम क्रिया होती है उसकी अंतिम क्रिया के साथ ही जो उसकी साम्राज्य डायनेस्टी, जो उनका वंशज लड़खड़ा रहा था उसकी भी डेथ हो गई थी, उसकी डेथ के साथ ही उसके साम्राज्य की भी डेथ हो गई थी, बट द पर्टिकुलर्स ऑफ हिज पासिंग अवे, रेटल मीन्स होता है खड़खड़ाना, बट द पर्टिकुलर्स ऑफ हिज पासिंग अवे एंड इट्स आफ्टर मैथ आर अनक्लियर, लेकिन जो विशेष सूचना है कि उसकी मृत्यु के बारे में एंड इट्स आफ्टर मैथ, तो इसके बाद क्या हुआ आर अनक्लियर, वो स्पष्ट नहीं है। एमेन होटेप, यहाँ तक स्टूडेंट्स हमने कर लिया है, अब हम इसमें इसके कुछ बैकग्राउंड में जाएंगे और इसके कुछ जो प्रीडेसेसर हैं उनके बारे में बात करेंगे, और फिर जो हम सीटी स्कैन इसका हो रहा है उसके रिजल्ट क्या आएंगे उसके बारे में बात करेंगे रिमेनिंग चैप्टर में, तो उसको हम नेक्स्ट वीडियो में इंक्लूड करेंगे। तब तक के लिए आप इस वीडियो को देखें और इसको अच्छी तरह से रीड करें।